बड़ी खुशी हुई आपको यहाँ देखकर ताई साहब। ताई साहब नहीं, पेशवा बाई। हम पेशवा की ब्याहता पत्नी हैं, काशी बाजीराव बल्लाड़। ऐसी औरतें हैं जो सोसाइटी के प्रेशर की वजह से या कितने प्रेशर्स की वजह से गलत सिचुएशंस में रह जाती हैं, अपने राइट्स के लिए नहीं बात कर पाती। एंड आई थिंक काशी इज अ टेस्टामेंट टू वुमेन एम्पावरमेंट, वो भी उस जमाने में। तुमसे इश्क हो गया, तुमको होना बाकी है। मुझको तुमसे इश्क हो गया, तुमको होना बाकी है। मुझको तुमसे इश्क हो गया, तुमको होना बाकी है। तेरे घर हो मेरा, गोद में तेरी सर हो मेरा। पूछते हो जब कैसा हूँ मैं, हाल तभी बेहतर हो मेरा। मुझको तुमसे इश्क हो गया, तुमको होना बाकी है। तेरे सर रखते ही मुझको बहुत आराम मिले। मेरे दिन मेरी दोपहर को तुझसे ही तो शाम मिले। तेरे बिना तो मेरी हर एक सांस आधी है। मुझको तुमसे इश्क हो गया, तुमको होना बाकी है। मुझको तुमसे इश्क हो गया, तुमको होना बाकी है। मुझको तुमसे इश्क हो गया, तुमको होना बाकी है।
मैं बॉस बन गया, मैं। बाबू, जिसे आप राक्षस कहते हैं उसे मैं गुरु मानता हूं, और उस गुरु की कसम, आज से ठीक 5 दिन बाद मैं आपकी जेल से भाग जाऊंगा। 10 अक्टूबर। नहीं। यस, आई एम द बॉस नाउ। अब मैं बॉस बन गया, मैं। जी हाँ बल्लू दादा, सिंगापुर की इंटेलिजेंस एजेंसी ने अब से आपको ही हमारा नेता बनाया है, और आपको यहाँ से ले जाने के लिए उन्होंने हेलीकॉप्टर भेजने का भी इंतजाम किया है, जो चंद मिनटों में यहाँ पहुँच रहा है। यानी कि मैं सबसे बड़ा खलनायक बन गया। लेकिन हिंदुस्तान छोड़ने से पहले इस अखबार में छपी हुई खबर जरूर पढ़ लो। क्यों? ताकि तुम्हें अपनी बीती हुई यादों पर अफसोस ना रहे कि तुम्हारी माँ क्या चाहती थी। अरे रोशन, तू पढ़। गंगा और बल्लू के नाजायज संबंध। अब ये बात साबित हो चुकी है कि गंगा ने बल्लू के प्रेम जाल में फंसकर उसकी जान बचाई और पुलिस और अपने देश से गद्दारी की। गंगा ने बल्लू को बचाया, इसी कारण से आज गंगा को पूरे देश ने देशद्रोहिणी करार। आम आदमी सोता हुआ शेर है, उंगली मत कर, जाग गया तो चीज फाड़ देगा। आप टेबल के पीछे हम तुम्हें इतने छेद करेंगे कि कंफ्यूज हो जाओगे कि सांस कहां से ले और बातें कहां से। একেবারে নাম্বার 1 বাঘা। যেভাবেই হোক এর লগে আমার দোস্তি করতেই হইব।
प्रिया ने तुझे उसका नंबर क्यों दिया? क्यों दिया? ताकि तू उसे फोन करे। देख, प्रपोज करने में इतना पॉज लेगा तो तुझे डिस्पोज करके चली जाएगी। फोन लगा, मिस कॉल दे, उसके उठाने से पहले काट दे, समझा? मगर काटना जरूरी है? प्रिया का इनकमिंग तो फ्री है। प्रेम भाई प्रिया का इनकमिंग तो फ्री है। अरे फोन लगा, काट, मिस God कॉल is दे। one, life is one, and I am number one, Shakib